ଯେତେବେଳେ ଗତକାଲି କୁହାଗଲା ସଂସଦର ସ୍ପେଶାଲ ସେସନ ହବ, ତେଣୁ ତାର ଠିକ ଗୋଟେ ଦିନ ପରେ ଯେତେବେଳେ କମିଟି ଗଠନ ହଉଛି, ତେଣୁ କୋଉଠି ନା କୋଉଠି ଚର୍ଚ୍ଚା ଖରାପ ଯୋଗାଉଛି ଯେ ଏଇ ଯୋଉ ସ୍ପେଶାଲ ସେସନ ହଉଛି ହୁଏତ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ବିଲ୍ ଆଣିପାରନ୍ତି ୱାନ୍ ନେସନ ଆଉ ୱାନ୍ ଇଲେକ୍ସନକୁ ନେଇକି, କିନ୍ତୁ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସ୍ପଷ୍ଟ ହେଇନାହିଁ। ଯେହେତୁ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କ ପକ୍ଷରୁ କୌଣସି ବିଭାଗୀୟ ଅଧିକାରୀ ହୁଅନ୍ତୁ ମନ୍ତ୍ରୀ ହୁଅନ୍ତୁ କୌଣସି ଏହାକୁ ଏଇ ବିଭାଗକୁ ସ୍ପଷ୍ଟ କରିନାହାନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ଯେହେତୁ 2014 ମ୍ୟାନିଫେଷ୍ଟୋ ଦେଖିବେ ଭାରତୀୟ ଜନତା ପାର୍ଟିର, ସେମାନେ ୱାନ୍ ନେସନ ୱାନ୍ ଇଲେକ୍ସନକୁ ହିଁ 2014 ଯେତେବେଳେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦିଙ୍କ ଅଧ୍ୟକ୍ଷତାରେ ସେମାନେ ନିର୍ବାଚନ ଲଢ଼ିଥିଲେ ସେତେବେଳେ ହିଁ ନିର୍ବାଚନ ଇସ୍ତାହାରରେ ସେମାନେ ପ୍ରସ୍ତାବକୁ ଦେଇଥିଲେ ଯେ ଆମେ ସରକାରକୁ ଆସିଲେ ଏଇ ଷ୍ଟେପ୍କୁ ହିଁ ଆଗକୁ ନେବୁ। ଏବଂ ଯଦି ଦେଖିବେ 1967 ପରେ ଏ ପ୍ରକ୍ରିୟା ଆରମ୍ଭ ହେଇଥିଲା, ଯେତେବେଳେ ପୂର୍ବରୁ ଯଦି ଦେଖିବେ ବିଧାନସଭା ଲୋକସଭା ନିର୍ବାଚନ ଅଲଗା ଅଲଗା ହଉଥିଲା, କିନ୍ତୁ ସେତେବେଳେ ଅନେକ ରାଜ୍ୟ ସାମ୍ନାକୁ ଆସିଥିଲେ ଏବଂ ପରବର୍ତ୍ତୀ ପର୍ଯ୍ୟାୟ ଦେଖିବେ ଓଡ଼ିଶା ମଧ୍ୟ ସେଥିରେ ସାମିଲ ହେଇଥିଲା, ଏବଂ ଅନେକ ରାଜ୍ୟ ରହିଛନ୍ତି ଯେଉଁମାନେ କି ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ଜଗନ୍ମୋହନ ରେଡ୍ଡି କଥା କୁହନ୍ତୁ, ପୂର୍ବରୁ ଥିଲେ କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ରାମବିଳାସ ପାଶ୍ୱାନଙ୍କ କଥା କୁହନ୍ତୁ, ଇଭିନ୍ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକ ମଧ୍ୟ ସେମାନେ ଅଲରେଡି ପୂର୍ବରୁ ସମର୍ଥନ ଦେଇଛନ୍ତି, ତେଣୁ ଭାରତ ସରକାର ମଧ୍ୟ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ଯେ ଗୋଟେ ନିର୍ବାଚନୀ ଖର୍ଚ୍ଚ ହଉଛି ଏବଂ ସମୟ ଅପଚୟ ମଧ୍ୟ ହଉଛି, ଯେତେବେଳେ କୌଣସି ନିର୍ବାଚନ ହଉଛି କୌଣସି ରାଜ୍ୟର କେନ୍ଦ୍ରର ତମାମ ନେତା ଯାଉଛନ୍ତି, ନିଜେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ସେଥିରେ ଇନଭଲ୍ଭ ହବାକୁ ପଡୁଛି, ନିର୍ବାଚନ କମିଶନକୁ ଗୋଟେ ଏକ୍ସଟ୍ରା ବର୍ଡର ନେବାକୁ ପଡୁଛି। ଯଦି ଗୋଟିଏ ଇଲେକ୍ସନ ଗୋଟିଏ ଦେଶରେ ଗୋଟିଏ ନିର୍ବାଚନ ସିଷ୍ଟମ ଲାଗୁ ହବ, ତେଣୁ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ଅର୍ଥକ ଯୋଉ ଅପଚୟ ହଉଛି ତା ଉପରେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ଗୋଟେ ପ୍ରକାର ରୋକ ଲାଗିବ, ସମୟ ମଧ୍ୟ ବଞ୍ଚିବ ଏବଂ ଗୋଟେ ପଲିସି କରିବା ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସୁବିଧା ହବ। ଅନେକ ସମୟରେ ଯେତେବେଳେ କୋଡ୍ ଅଫ୍ କଣ୍ଡକ୍ଟ ମଧ୍ୟ ଲାଗୁଛି ବିଭିନ୍ନ ରାଜ୍ୟରେ ନିର୍ବାଚନ ପାଇଁ, ସେତେବେଳେ ଯୋଉ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କ ସ୍କିମ୍ ରହୁଛି ସେ ରାଜ୍ୟରେ ମଧ୍ୟ ଲାଗୁଛି, ତେଣୁ ଅନେକ ଅସୁବିଧାର ଗୋଟେ ସମାଧାନର ବାଟ କୁହାଯାଇପାରେ ଏ ଷ୍ଟେପ୍ଟି। ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ଯେତେବେଳେ ପୂର୍ବତନ ଯେ ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ଥିଲେ ରାମନାଥ କୋବିନ୍ଦ, ତାଙ୍କ ଅଧ୍ୟକ୍ଷତାରେ କମିଟି ଫର୍ମେସନ ହେଇଛି, ସେ ଏକ ରିପୋର୍ଟ ଦେବେ, ଆଲୋଚନା କରିବେ ବିଭିନ୍ନ ରାଜ୍ୟର ଅଧିକାରୀଙ୍କ ସହିତ, ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀମାନଙ୍କ ସହିତ, ସମସ୍ତଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରି, ନିର୍ବାଚନ କମିଶନଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରି ସେ ଗୋଟେ ରିପୋର୍ଟ ଦେବେ, ଏବଂ ସେ ରିପୋର୍ଟ ଆଧାରରେ ହୁଏତ ଆଗାମୀ ଦିନରେ ବିଲ୍ ହେବ। ଗଗନ, ଏ କମିଟିରେ ଅନ୍ୟ କେଉଁମାନେ ରହିବେ ସେନି ତ ବିଜ୍ଞପ୍ତି ଜାରି ହେବ, ତଥାପି କ'ଣ ଆଲୋଚନା କରାଯାଉଛି? କାରଣ ଦେଖନ୍ତୁ, ଏ ଇଲେକ୍ସନ୍ ହେବା ଦ୍ୱାରା ଇଏ ଆଉ ଗୋଟେ କଥା ଆମେ କହିପାରିବା କି ଆଗୁଆ ବି ନିର୍ବାଚନ ହେଇପାରେ, ଏ ଯେଉଁ ଚର୍ଚ୍ଚା ଲାଗି ରହିଛି, ଇଏ ଗୋଟେ ତାର ପାର୍ଟ ଆମେ କହିପାରିବା କି? ଦେଖୁ, ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ଯେହେତୁ ଭାରତ ଗୋଟିଏ ଗଣତାନ୍ତ୍ରିକ ରାଷ୍ଟ୍ର, ସମସ୍ତଙ୍କ ଯେହେତୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ଦେଖନ୍ତୁ ଅନେକ ରାଜ୍ୟ ରହିଛନ୍ତି ଯେଉଁମାନେ କି ମଧ୍ୟ ବହୁତ ଖୋଲମଖୋଲା ଏହାକୁ ବିରୋଧ କରିଛନ୍ତି, ଏବଂ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେହେତୁ ନିର୍ବାଚନ ଆଗକୁ ରହିଛି ହୁଏତ ଅନେକ ପଲିଟିକାଲ ପାର୍ଟି ମଧ୍ୟ ଏହାକୁ, ଯେହେତୁ ଇଣ୍ଡିଆ ମେଣ୍ଟ ସେମାନେ ଫର୍ମେସନ କରିଛନ୍ତି, ହୁଏତ ଏହାକୁ ବିରୋଧ କରିପାରନ୍ତି, କାହିଁକିନା ଅନେକଙ୍କର ମଧ୍ୟ ଅସୁବିଧା ହେବ, ଏବଂ ଯୋଉ ୱାନ୍ ନେସନ ୱାନ୍ ଇଲେକ୍ସନ ଆସି ଅଲରେଡି କଂଗ୍ରେସ ମଧ୍ୟ ଏହାକୁ ସମର୍ଥନ ଦେଇନାହିଁ ପୂର୍ବରୁ, ତେଣୁ ଅନେକ ଦଳ ରହିଛନ୍ତି, ଭିନ୍ନ ମତ ଆସିବ, ସର୍ବଶେଷରେ କଣ ନିଷ୍ପତ୍ତି ହଉଛି ତା ନିର୍ବାଚନ କମିଶନଙ୍କ ଉପରେ ହିଁ ଡିପେଣ୍ଡ କରୁଛି, ନିଶ୍ଚୟ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ଯୋଉ ଇନିସିଏଟିଭ ନେଇଛନ୍ତି ତାକୁ ସବୁ ପର୍ବରୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସ୍ୱାଗତ କରାଯାଉଛି। ଓକେ, ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଗଗନ। ରତ୍ନମ ପ୍ରତିନିଧି ଗଗନ ବିଶ୍ୱାଳ। ତେବେ ବଡ଼ ଖବର କି ୱାନ୍ ନେସନ ୱାନ୍ ଇଲେକ୍ସନ ପାଇଁ ଆଗକୁ ବଢ଼ିଛନ୍ତି ସରକାର, ଗଠନ ହୋଇଛି କମିଟି, ପୂର୍ବତନ ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ରାମନାଥ କୋବିନ୍ଦଙ୍କ ଅଧ୍ୟକ୍ଷତାରେ ଏହି କମିଟି ଗଠିତ ହୋଇଛି। ତେବେ କମିଟିରେ ଅନ୍ୟ କେଉଁମାନେ ରହିବେ ତାର ବିଜ୍ଞପ୍ତି ଜାରି କରାଯିବ। 18-22 ସେପ୍ଟେମ୍ବର ମଧ୍ୟରେ ସଂସଦର ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଅଧିବେଶନ ଘୋଷଣାର ଗୋଟିଏ ଦିନ ପରେ ସରକାର ନେଇଛନ୍ତି ଏହି ପଦକ୍ଷେପ। ବିଗତ କିଛି ବର୍ଷ ହେଲା ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ଲୋକସଭା ଏବଂ ବିଧାନସଭା ନିର୍ବାଚନ ଏକାସାଙ୍ଗେ କରିବା ପାଇଁ ମତ ଦେଇଆସୁଛନ୍ତି। ଏଥିପାଇଁ ପୂର୍ବତନ ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ରାମନାଥ କୋବିନ୍ଦଙ୍କୁ ଦିଆଯାଇଛି ବଡ଼ ଦାୟିତ୍ୱ। ଅନେକ ରାଜ୍ୟ ରହିଛନ୍ତି ଯେଉଁମାନେ ମଧ୍ୟ ଚାହୁଁଛନ୍ତି କି ଏକାସାଥିରେ ଲୋକସଭା ଏବଂ ବିଧାନସଭା ନିର୍ବାଚନ ହେଉ, ଆଦ୍ୱାରା ନିର୍ବାଚନୀ ଖର୍ଚ୍ଚ ହେଉ ବା ସମୟ ଯେଉଁ ଯାଏ ଇଲେକ୍ସନରେ ନିର୍ବାଚନୀ ପ୍ରଚାରରେ ଯେଉଁ ସମୟ ଅପଚୟ ମଧ୍ୟ କମ୍ ହେବ ବୋଲି ମଧ୍ୟ ନିଜର ମତ ପ୍ରକାଶ କରିଆସିଥିଲେ। କିନ୍ତୁ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯଦି ଆମେ କହିବା କଂଗ୍ରେସ ଏନେଇ ମତ ଏହାର କ'ଣ ମତ ରଖୁଛି, ପରେ ରହୁଛି ନା ଏଗେନ୍ଷ୍ଟରେ କହୁଛି, ତାପରେ ଅଛି ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ପାର୍ଟି ମଧ୍ୟ ରହିଛନ୍ତି, ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ରାଜ୍ୟ ମଧ୍ୟ ରହିଛନ୍ତି, ସମସ୍ତଙ୍କର ମତ ନିଆଯିବ। ଯେହେତୁ ଗୋଟେ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର କମିଟି ଗଠନ କରାଯାଇଛି ପୂର୍ବତନ ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ରାମନାଥ କୋବିନ୍ଦଙ୍କ ଅଧ୍ୟକ୍ଷତାରେ, ଏହି କମିଟି ଆଉ କେଉଁ କେଉଁମାନେ ରହିବେ ତା ବିଜ୍ଞପ୍ତି ଜାରି ପରେ ହିଁ ଜଣାପଡ଼ିବ। କିନ୍ତୁ ଏନେଇ ସରକାର ପଦକ୍ଷେପ ନେଇଛନ୍ତି ୱାନ୍ ନେସନ ୱାନ୍ ଇଲେକ୍ସନ ପାଇଁ। ୱାନ୍ ନେସନ ୱାନ୍ ଇଲେକ୍ସନ ପାଇଁ ଆଗକୁ ବଢ଼ିଛନ୍ତି କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର, ଗଠନ ହୋଇଛି କମିଟି, ପୂର୍ବତନ ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ରାମନାଥ କୋବିନ୍ଦ
को कमिटर अध्यक्ष भाव करा कहा कि आउ कहीं को माने रहिबे व्यक्तित्व माने रहिबे ता तो जाना पड़िबो किंतु विगत किछु वर्ष हला प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2014 जदि आम कह जो निर्वाचन मैनिफेस्टो रही इस्तेहार रही वन नेशन वन इलेक्शन से मत रखी थे से क्रम जदि आम कह पदक्षेप स्वतंत्र कमिटी गठन करमिटर अध्यक्ष रही पूर्वतन राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद तेरे अनेक राज्य रही जो मैंने कि चाहूँ कि गोटे समय लोकसभा राज्यसभा लोकसभा और विधानसभा निर्वाचन हो तेणु से क्रम जो कमिटी गठन करो पदक्षेप नि जा देखार कथा विभिन्न जो बड़ बड़ राजनैतिक दल रही से मतामत एने कौन रही कारण किसी विरोधाभास में रही किए पर रही तो किए एगेन्स्ट में रही कि कमिटी गठन होगा आउ गोटे कथा प्रकाश पाँच चर्चा होत आगुआ निर्वाचन हो पाए कि एने संभावना बर्तमान उपजुच्छे कारण अनेक समय राज्य हो केन्द्र स्तर होने आलोचना जारी रही कि हे तो आगुआ सरकार भांगी निर्वाचन करे तेणु ये गोटे तार गोटे पार्ट की तेणु वन नेशन वन इलेक्शन बर्तमान जो पदक्षेप नि आगो को बढ़ी सरकार गठन हो कमिटी एवं खूब शीघ्र स्पष्टीकरण आसीज कि प्रकृत में इलेक्शन जो हम आगामी साधारण निर्वाचन जो आई 2024 मसीह से समय केन्द्र एवं राज्य एकाठी निर्वाचन हो ना कि जहाँ भी सरकार गठन करमिटी आगुआ पदक्षेप भी नहीं विचार विमर्श जारी रही जेहेतु पूर्व 2014 इलेक्शन मैनिफेस्टो बीजेपी पक्षर कहला कि वन नेशन वन इलेक्शन पदक्षेप नि तेणु से ही क्रम कमिटी गठन कर वन नेशन वन इलेक्शन वर्तमान आग को बढ़ी सरकार 18-22 सेप्टेम्बर मध्य संसदर स्वतंत्र अधिवेशन घोषणार गोटे दिन पर ही सरकार निष्पत्ति नहीं सरकार आगुआ आग को टे बढ़ी पादे आगे गोटे कमिटी गठन कर कमिटर अध्यक्षता जदि आम कह अध्यक्षत गठित हो पूर्वतन राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद अध्यक्षत गठित हो कमिटी कमिटी आउ किए रे तो परवर्त मुहूर्त जना पड़ किंतु जो आलोचना करा जहाँ पर सरकार फोकस करते कि वन नेशन वन इलेक्शन हो क्रम आग को पादे बढ़ते सरकार आम सहित रही संविधान विशेषज्ञ रही नेताजी अभिनंदन रही अभिनंदन आपको स्वागत आलोचना को सहित अभिनंदन जो आलोचना कराला जदि आम कह 2014 मैनिफेस्टो केन्द्र सरकार जो रखी थे मैनिफेस्टो कि वन नेशन वन इलेक्शन हो समय मानने कम खर्च हम निर्वाचन में जी टा खर्च होम गोटे माने सब प्रकार व्यवस्थित हम से जो वन नेशन वन इलेक्शन पर फोकस करा से क्रम वर्तमान गोटे कमिटी भी गठन होती अध्यक्षत पूर्वतन राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का अध्यक्षत आप केमी देखुंत मोदी सरकार वन नेशन वन इलेक्शन क्या कही किंतु ये व्यवस्था प्रचलन करने सांविधानिक विधि व्यवस्था किछिटा परिवर्तन आनिबाकु पड़िबो एवं संविधान रे संशोधन मध्ये करियाकु पड़िबो जेमितिकि ए प्रकार विशेष करी जोटा विधानसभा भंग करिवार व्यवस्था अछि 174 धारा किंबा प्रथमे सबु राज्य रे राष्ट्रपति शासन लागू करिबा बा किंबा जदि कोनसे विधानसभा भंग आगुआ हो ताहले सेठारे किपर निर्वाचन प्रचलन करा जीव धारा 173 धारा 174 एसबू व्यवस्था परिवर्तन आसवर आवश्यकता रही किंतु व्यवस्था प्रचलन पूर्व ए दिगरे पुंखानुपुंख आलोचना एवं विश्लेषण करिवार जरूरी अटे सबू विरोधी दल मान विश्वास को नहीं एवं विशेषकर निर्वाचन कमिशन एवं जो मैंने अच्छा आमर ल कमिशन ये सबू विभिन्न दिग उपर विचार आलोचना पुंखानुपुंख आलोचना कर दिगरे पदक्षेप ना भल हम आज्ञा
किंतु जदि एमती आपण कहिले कि जा सूचना भी रहुची कि एथिपाई स्वतंत्र आलोचना करा जिवो एवं कहा जाउची कि सरकार हुई तो पांच दिवसीय गोटे जो पांचटी दिवस रही तरह गोटे बिल भी आनी पारंती ताकू आपण केमती देखुछन एवं सबटु बड़ कथा होची जो समय टंका एवं प्रशासनिक क्षेत्र में जो सुधार आसीबो जोटा मुख्य माने उद्देश्य बोली कहा जाउची हेटा केते दूर सहज हो कारण देखो अनेक राजनैतिक दल खास करी कांग्रेस कथा जदि आम कह एथिने सहमति प्रकाश करना मूल कथा होची निश्चित भाव में जदि सारा देश में गोटे एकक निर्वाचन हुए ताहले बहु दृष्टि यहाँ गोटे सुविधाजनक हम कारण अर्थ जो अति मात्रा रे व्यय करा जाए निर्वाचन समय से कम हम एवं जो बारंबार आमर कोड ऑफ कंडक्ट आचार संहिता लागू होगा फल विकासमूलक कार्य बाधाप्राप्त हुए से रोक लगे एवं गोटे सुरखुरी गवर्नांस प्रक्रिया बा शासन प्रक्रिया परिचालित हो पार निश्चित भाव में यहाँ एक स्वागतोग्य स्वागतोग्य पदक्षेप एवं ए दिगरे सबु दल को एकाठी आलोचना को नहीं गोटे सहमति भित्तिर जदि ये व्यवस्था लागू करा जाए ताहले तहार सुफल देशवासी पाई किंतु जदि यहाँ माने कौन सी प्रकार संविधान संशोधन जरिया जदि लदी दि जाए ताहले निश्चित भाव में विरोधी दल प्रतिक्रिया हे और विरोधी दल मैंने समर्थन न करती किंतु सबुठ बड़ आवश्यकता हूँ सबु राजनैतिक दल मान प्रक्रिया सामिल कर आज्ञा जदि मानने हिस्ट्री आम देखा तो अभिनंदन आप देखु उन्नीस एकावन रु बावन हो कि उन्नीस सतावन कि उन्नीस बासठी कि इवन भी आप देखते उन्नीस सतसठी मसीह जितेबाला विधानसभा और लोकसभा निर्वाचन एकाठी होता तापर भी जब आप देखिए कि उन्नीस अड़सठी आउनीस अणस्तरी ता भितर विधानसभा उन्नीस सतुरी रे लोकसभा जितने भांगा से भांगी से स्थित भी कि परिवर्तन आसला ईसीआई निष्पत्ति नहीं एवं चिंता करा विचार विमर्श करा कि वन नेशन वन इलेक्शन हो अर्थात विधानसभा एवं लोकसभा निर्वाचन हो इतिहास रही निश्चित भाव में जितेबले गोटे विधानसभा निर्वाचन अलग समय हुए लोकसभा निर्वाचन अलग समय से राजनैतिक स्तर से तार विभेद सृष्टि हुए कारण आंचलिक दल मान अभोग आंचलिक दल मान क्षति पहुंचाइब कारण इसे राष्ट्रीय दल मैंने आधिपत्य विस्तार करेंगे किंतु कथा हूँ कि जदि गोटे समय देश में निर्वाचन हुए एवं पूरा पांच वर्ष जाक गोटे सरकार चले ताहले निश्चित भाव में आमर विकास प्रक्रिया त्वरान्वित हम शासन प्रक्रिया सुरखुरी चलो एवं कौन सी प्रकार राजनैतिक बाधा सृष्टि हम ना कि आउ गोटे दिग रही दिगटी है जदि कौन सी विधानसभा संख्यागरिष्ठता कहीं दल हासिल कर पारना गोटे मेंट सरकार होंबा अधारू विधानसभा भांगी जाए ए प्रकार जो एकक निर्वाचन प्रक्रिया सुरखुरी नई पारे कारण आम जब भावा जे सब निर्वाचन गोटे दल जितब एवं पांच वर्ष शासन करा सब क्षेत्र में संभव नई पारे ये जो गोटे समय रे विधानसभा लोकसभा निर्वाचन नहीं जब देखिए कि उन्नीस अनेशत मसीह विधि आयोग यापर विचार विमर्श कर सुशील चंद्रा कथ कहतु दुई हजार बैस मसीह से अनेक एक्सपर्ट सहित विभिन्न दल नेता सहित आलोचना भी करते से ये प्रसंग उठी निश्चित भाव समय आगु आम संक्रांत आलोचना किंतु जेतु भारतर राजनीति गोटे प्रकार गोटे अत्यंत कौन कह गोटे डायनामिक प्रक्रिया एतबले दल बदल हुए केतबले संख्यागरिष्ठता अभाव केतबले सरकार भांगी जाए से परिस्थिति रे जदि धर पांच वर्ष को थे गोटे निर्वाचन हैला किंतु किछि राज्य रे गोटे स्थायी सरकार संभव हैलानी से राज्य सरकार भांगी गला ताहले अड़ुआ परिस्थिति सृष्टि हबार संभावना रही तेणु यह एक अत्यंत गुरुत्वपूर्ण निष्पत्ति एवं ए निष्पत्ति को कार्यकारी करने को हेले सबु दल को एकाठी नहीं चलवाक पड़ो केवल मान गोटे यहाँ गोटे भल गोटे चिंताधारा किंतु चिंताधारा को
रूपायन करिबाकु हेले सेतिपई जथेष्ट न्यायिक संवैधानिक कसरतर आवश्यकता किंतु सेतो अभिनंदन कह जाउछि कि जो गुडीका आंचलिक दल रहिछन्ति सेमाने विभिन्न आंचलिक दल राजी नहाती कारण तांगर कहबा कथाला जेतेबेले लोकसभा विधानसभा निर्वाचन एकाठी हेबो तो जातीय जो दल रहिछन्ति बड़ दल रहिछन्ति सेमानको मुद्दा आगरे तांको मुद्दा ठीक से उपस्थापन हे परिबो नाही एवं सेमान मते चा कहछन्ति कि देशर जो संघवाद रहिछि ता पई मते गुडे बड़ माने चैलेंज सृष्टि हो बोली कहा जाछि एनी आपनकर कोन रहबो मत निश्चित भाव सबुठ बड़ अभियोग हम आंचलिक दल मान अभियोग करेंगे जो जदि एकाठी निर्वाचन हुए तो प्रदर्शन उपर निश्चित प्रभाव पड़ो राष्ट्रीय दल मान निजर आधिपत्य विस्तार करें राष्ट्रीय प्रसंग सबुठ मुख्य प्रसंग रूप से उभा हुए ताहले कोठी ना कोठी आंचलिक दल मान स्थित विपन्न हो पारे से जो आईडेंटिटी सेटा बाधाप्राप्त हो पारे तो आंचलिक समस्या आंचलिक प्रसंग राष्ट्रीय प्रसंग तले लुचि जीवार संभावना रही तेणु यह सब गोटे महत्वपूर्ण प्रश्न जे किभली भाबरे व्यवस्था को कार्यकारी कराय निहतिपर बहुत बहुत धन्यवाद सुशित अभिनंदन रही आम साथ संविधान विशेषज्ञ नेताजी अभिनंदन और कहवा कथा कि जदि वार नेशन वन इलेक्शन हुए तो संविधान में कि संशोधन करने को पड़ो ता सहित मत आहरी अनेक संशोधन आवश्यकता रही तेणु ये देखार कथा सरकार एने जो पदक्षेप नहीं जो विचार विमर्श आरंभ हो विचार विमर्श तो आज एवर नुहे दीर्घ दिन एने जो मैंने रही है पूर्वतर जब आम कह सुशील चंद्र कह से मत मत प्रकाश कर विभिन्न दलों सहित आलोचना भी करते तो देखार कथ जो कमिटी गठन होती किए किए रोचे सरकार आगे कौन पदक्षेप नौ बहुत बहुत धन्यवाद सहित अभिनंदन।